आज हम जिस पर टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो आप देख सकते हैं। ये है इलेक्ट्रॉनिक सोल्डिंग आयरन। इसका आज हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे कि इसका क्वालिटी देख रहे हैं हम, देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है इसका क्वालिटी। और यहाँ देखिए यह 25 वाट इलेक्ट्रॉनिक सोल्डिंग आयरन। और देखिए अब इसका हम अनबॉक्सिंग करेंगे। देखिए इसका ये जो बहुत ही अच्छा है। इससे मैं कितना बार ही यूज किया हूँ, 2 से 3 बार। बहुत अच्छा इसका ये ब्लॉक है जो कुछ इस कटता नहीं है, बहुत मजबूत है। और देख सकते हैं आप कितना अच्छा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तब तक के लिए गुड बाय।